नमस्कार मित्रों, मैं आपका अर्पण मदान अनंत एंटरप्राइजेस से। सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद कि मेरे एंटी स्नोरिंग कैंपेन जो अडल्ट्स में चल रहा है उनको अप्रिशिएट करने के लिए। आज हम बात करेंगे बच्चों के बारे में। क्या बच्चों में खर्राटे आते हैं कि नहीं? तो हाँ, बच्चों में खर्राटे आते हैं। अपने बच्चों की आज ही स्लीप को देखें, चेक करें कि उनके खर्राटे आ रहे हैं कि नहीं। अगर आ रहे हैं तो ये भी देखें कि खर्राटे आने के बाद आवाज़ बंद तो नहीं हो रही। इसके वैज्ञानिक कारणों को जानने के लिए मेरी अगली वीडियो का इंतज़ार करें। और ये वीडियो हर माताओं के लिए है जिनके बच्चे हैं छोटे, जिनमें खर्राटों की हिस्ट्री को देखते चले आ रहे हैं। तो मेरी वीडियो को ध्यान से आगे देखें। मिलते हैं। थैंक यू।